ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରେ ଏବେ ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେଙ୍କ ରାଜ। ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଭାବରେ ଶପଥ ନେଇଛନ୍ତି ଉଦ୍ଧବ। ଶିବାଜୀ ପାର୍କରେ ଆୟୋଜିତ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ସମାରୋହରେ ଉଦ୍ଧବଙ୍କୁ ରାଜ୍ୟପାଳ ଭଗତ ସିଂହ କୋଶିଆରୀ ଶପଥ ପାଠ କରାଇଛନ୍ତି। ଏଥିସହିତ ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରେ 18ତମ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ହୋଇଛନ୍ତି ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେ। ମରାଠୀ ଭାଷାରେ ଶପଥ ନେଇଥିଲେ ଉଦ୍ଧବ। ଏଥିସହିତ ଠାକରେ ପରିବାରରୁ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ହୋଇଛନ୍ତି ଉଦ୍ଧବ। ଏହାଛଡ଼ା ଶିବସେନା ବିଧାୟକ ଦଳ ନେତା ଏକନାଥ ସିନ୍ଦେ, ସୁଭାଷ ଦେଶାଇ, ଏନ୍ସିପି ବିଧାୟକ ଜୟନ୍ତ ପାଟିଲ, ଛଗନ ଭୁଜବଳ ଏବଂ କଂଗ୍ରେସରୁ ବାଲାସାହେବ ଥୋରାଟ ଓ ନୀତିନ ରାଉତ ମନ୍ତ୍ରୀ ଭାବରେ ନେଇଛନ୍ତି ଶପଥ। ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରେ ଗଠନ ହୋଇଛି ମିଳିତ ବିରୋଧୀ ମେଣ୍ଟ ସରକାର। ସମାରୋହରେ ମଧ୍ୟପ୍ରଦେଶ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ କମଲନାଥ, କପିଲ ସିବଲ, ରିଲାଏନ୍ସ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ଚେୟାରମ୍ୟାନ୍ ମୁକେଶ ଅମ୍ବାନୀ ପ୍ରମୁଖ ଉପସ୍ଥିତ ଥିଲେ। ତେବେ ଶପଥ ଗ୍ରହଣ ସମାରୋହରେ ସୋନିଆ ଗାନ୍ଧୀ କିମ୍ବା ରାହୁଲ ଗାନ୍ଧୀ ଯୋଗ ଦେଇନଥିବା ଜଣାପଡ଼ିଛି। ମହାରାଷ୍ଟ୍ରର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଭାବରେ ଶପଥ ନେଇଛନ୍ତି ଶିବସେନା ମୁଖ୍ୟ ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେ। ଆସନ୍ତୁ ନଜର ପକାଇବା ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେଙ୍କ ରାଜନୈତିକ ଓ ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ଜୀବନୀ ଉପରେ। ଶିବସେନା ସୁପ୍ରିମୋ ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେ ମହାରାଷ୍ଟ୍ରର ନୂଆ ମୁଖିଆ, ଠାକରେ ପରିବାରର ପ୍ରଥମ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ। 1966ରେ ଶିବସେନାର ଗଠନ ପରେ ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରେ ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେଙ୍କ ବାପା ବାଲାସାହେବ ଠାକରେ ଓ ତାଙ୍କ ପରିବାରର ଏକ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ପରିଚୟ ରହିଥିଲା। ଆଉ କୌଣସି ରାଜନୈତିକ ପରିବାର ଠାକରେଙ୍କ ପରିବାର ସହ ବରାବରୀ କରିପାରିନଥିଲା। ଯଦିଓ କ୍ଷମତା ହାତେଇବାର ସୁଯୋଗ ଏହି ପରିବାର ପାଖରେ ରହିଆସିଥିଲା, କିନ୍ତୁ ସବୁବେଳେ ଏହାଠୁ ଦୂରେଇ ରହୁଥିଲେ ବାଲାସାହେବ ଠାକରେ। ହେଲେ ପ୍ରଥମଥର ପାଇଁ ଠାକରେ ପରିବାରର କୌଣସି ସଦସ୍ୟ ମହାରାଷ୍ଟ୍ରର ମୁଖିଆ ହେବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି। ଏବେ ସୁଦ୍ଧା ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରେ ଶିବସେନାର ଦୁଇଜଣ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ରହିଆସିଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଠାକରେ ପରିବାରରୁ କେହି ବି ନଥିଲେ। ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବାଲାସାହେବ ଠାକରେ ରାଜନୀତିରେ ସକ୍ରିୟ ଥିଲେ, ଉଦ୍ଧବ ଜଣେ ଦଳୀୟ କର୍ମୀ ଭାବେ ରାଜନୀତିରେ ଗୋଟି ଚାଳନା ଶିଖିଥିଲେ। ରାଜନୀତି ଅପେକ୍ଷା ସେ ପାର୍ଟିର ମୁଖପତ୍ର ସାମ୍ନାର ଦାୟିତ୍ୱ ସମ୍ଭାଳୁଥିଲେ, କିନ୍ତୁ 2002ରେ ବିଏମ୍ସି ନିର୍ବାଚନରେ ଶିବସେନାର ସଫଳତାର ଶ୍ରେୟ ଯାଇଥିଲା ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେଙ୍କୁ। ପାର୍ଟି ପାଇଁ ସେତେବେଳେ ମୁଖ୍ୟ ପ୍ରଚାରକ ଭାବେ କାମ କରିଥିଲେ ଉଦ୍ଧବ। ଏହାପରେ ବାଲ ଠାକରେ ଉଦ୍ଧବଙ୍କୁ ନିଜର ରାଜନୈତିକ ଉତ୍ତରାଧିକାରୀ ଘୋଷଣା କରିଥିଲେ। 2004ରେ ତାଙ୍କୁ ଶିବସେନାର କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ଭାବେ ନିଯୁକ୍ତି ଦିଆଗଲା, ଯାହା ସେତେବେଳେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ କରିଥିଲା। କାରଣ ତାଙ୍କ ଦାଦା ପୁଅ ଭାଇ ରାଜ ଠାକରେଙ୍କ ତୁଳନାରେ ଦଳୀୟ କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତା ଓ ଲୋକଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କମ୍ ପରିଚିତ ଥିଲେ ଉଦ୍ଧବ। କାରଣ ରାଜ ଠାକରେଙ୍କ ବ୍ୟକ୍ତିତ୍ୱକୁ ଦେଖି ଲୋକେ ତାଙ୍କୁ ହିଁ ବାଲ ଠାକରେଙ୍କ ଉତ୍ତରାଧିକାରୀ ବୋଲି ଭାବୁଥିଲେ, ଯାହାକି ଓଲଟ ହେଲା। ଏହାପରେ ରାଜ ଠାକରେ ଶିବସେନା ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିଲେ। ମହାରାଷ୍ଟ୍ର ନବନିର୍ମାଣ ସେନା ନାଁରେ ନିଜର ଏକ ରାଜନୈତିକ ଦଳ ଗଠନ କରିଥିଲେ। ଯଦିଓ ଦଳରେ ଉଦ୍ଧବଙ୍କୁ କମ୍ ଅଭିଜ୍ଞ ବୋଲି ଅନେକ ଭାବୁଥିଲେ, ତଥାପି ଅନେକ ସମୟରେ ତାଙ୍କର ସଠିକ ଓ ଦୃଢ଼ ନିଷ୍ପତ୍ତି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟଚକିତ କରିଥିଲା। 2014ରେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି କ୍ଷମତାକୁ ଆସିବା ପୂର୍ବରୁ ଶିବସେନା ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରେ ସବୁବେଳେ ବଡ଼ ଭାଇ ଭୂମିକା ନିର୍ବାହ କରିଆସୁଥିଲା। ଦୁଇ ଦଳ ମିଶି ନିର୍ବାଚନ ଲଢ଼ିଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେ ନିଜ ଦଳରୁ କାହାକୁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ପାଇଁ ଦାବି କରିନଥିଲେ, କିନ୍ତୁ 2019ରେ ଶିବସେନାରୁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ହେବା ନେଇ ଦୃଢ଼ ନିଷ୍ପତ୍ତିରେ ସଫଳ ହୋଇଛନ୍ତି ଉଦ୍ଧବ। ବିଦର୍ଭରେ ଋଣ ଭାରରେ ବୁଡ଼ି ଆତ୍ମହତ୍ୟା କରିଥିବା ଚାଷୀ ପରିବାରକୁ ହକ୍ ଦେବା ପାଇଁ ଲଢ଼ିବାରେ ଉଦ୍ଧବଙ୍କ ଅନେକ ଅବଦାନ ରହିଛି। ଶିବସେନାର ଆକ୍ରମଣାତ୍ମକ ଛବିକୁ ସୁଧାରିବାରେ ମଧ୍ୟ ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେଙ୍କ ଯୋଗଦାନ ଅତୁଳନୀୟ। 1960ରେ ଜନ୍ମ ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେ ସାର୍ ଜେଜେ ଇନ୍ଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ରୁ ଆପ୍ଲାଏଡ୍ ଆର୍ଟ୍ସ ପଢ଼ିଛନ୍ତି। ଫଟୋଗ୍ରାଫିରେ ରୁଚି ରଖୁଥିବା ଉଦ୍ଧବଙ୍କର ପୁଅ ଆଦିତ୍ୟ ଠାକରେ ଏବେ ରାଜନୀତିରେ ସକ୍ରିୟ। ବ୍ୟୁରୋ ରିପୋର୍ଟ, ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆ। ଶିବସେନା, ଏନ୍ସିପି ଓ କଂଗ୍ରେସ ମେଣ୍ଟ ସରକାର ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରେ ସ୍ଥିର ସରକାର ଦେଇପାରିବେ ନାହିଁ। ଜନତା ବିଜେପିକୁ ସରକାର ଗଢ଼ିବା ପାଇଁ ଅଧିକ ଆସନରେ ଜିତାଇଥିଲେ। ଶିବସେନା ବନ୍ଧୁତ୍ୱ ଭାଙ୍ଗିଥିବା ଅଭିଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ବିଜେପି ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ଅମିତ ଶାହ। ପୁରେ ଦେଶ କି ନିଗାହେ ମହାରାଷ୍ଟ୍ର ପରେ। ମହାରାଷ୍ଟ୍ର ମେ ଅମିତ ଶାହ ଜୀ ଏସା କ୍ୟା ହୁଆ କି ବିଜେପି ଓ ସେନା କି ସରକାର ନହିଁ ବନ ପାଇ। ଦେଖିଏ, ପବ୍ଲିକ କା ମେଣ୍ଡେଟ ଆପ ଲୋଗୋ କେ ଲିଏ ଥା। ଯାହା ତକ ମହାରାଷ୍ଟ୍ର କା ସୱାଲ ହୈ, ପୁରୀ ପୁରେ ଦେଶ ନେ महाराष्ट्र में क्या हुआ वो देखा है। महाराष्ट्र के अंदर भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना दोनों एक गठबंधन के हिस्से नाते चुनाव लड़े। जहां शिवसेना लड़ी वहां हम नहीं लड़े, जहां हम लड़े वहां शिवसेना नहीं लड़ी। चुनाव के बाद नतीजे आए, भारतीय जनता पार्टी को 105 सीटें आई, शिवसेना को 56 सीटें जी। और जीत का प्रतिशत भी देखिए तो ये जो सीट हम लड़े थे उसमें से करीब करीब 70% सीटें हम जीते, और शिवसेना जो सीटें लड़ी थी उसमें से 44% सीटें लड़ी।
तो मैंडेट भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में था और भारतीय जनता पार्टी के नेता तत्कालीन मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के नेतृत्व में हम चुनाव लड़े थे, तो मैंडेट भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में था। पर जैसे ही परिणाम आया, शिवसेना ने अलग अलग कंडीशंस डालना शुरू की। मैं मानता हूं सार्वजनिक जीवन में उचित नहीं था। हमने स्टैंड लिया कि मुख्यमंत्री हमारा होगा, ये तय बात थी। ढेर सारी रैलियों के अंदर हमने स्पष्टता के साथ, मोदी जी ने भी कहा, मैंने भी कहा, कई रैलियों में शिवसेना के नेता भी थे, स्वयं उद्धव ठाकरे भी थे, उनकी उपस्थिति में कहा कि हम देवेंद्र फडणवीस की नेतृत्व में चुनाव लड़े हैं, गठबंधन का बहुमत आता है तो देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री बने। कभी भी डिनाई नहीं किया गया और उनको भी मालूम था डिनाई कर वो लड़ नहीं सकते, क्योंकि उनके विधायकों की कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी उनके नेता से बड़े कटआउट मोदी जी के लगते थे, वोट तो मोदी जी के नाम से ही तो मिलता था। तो तब तक कोई नहीं बोला, काउंटिंग के बाद कहा कि हमारा मुख्यमंत्री। मैं मानता हूं ये नैतिक है, अनैतिक है, इसलिए हमने इससे सरेंडर होने से मना कर और दिया। उन्होंने नाम आपका लिया कि अमित शाह जी वादा करके गए थे। देखिए, कभी भी ऐसा कोई वादा नहीं हुआ है, और वादा हुआ, मान लीजिए एक सेकंड के लिए हुआ भी है, तो हम इतना गरज गरज कर बोलते थे भैया एक टेलीफोन तो कर देता, कर देना, कोई करता या नहीं करता, या दूसरे दिन सभा में कहते ऐसा तय हुआ है, कैसे ऐसा बोल रहे हो। क्या आपको लगता है अमित शाह जी कि शिवसेना ने चुनाव के बाद ये डिसाइड कर लिया था कि वो बीजेपी के साथ सरकार नहीं बनाएगी? देखिए, मैं शिवसेना पर टिप्पणी करना नहीं चाहता, मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि जो तय नहीं हुआ था इसका डिमांड उन्होंने किया, जो हमें मंजूर नहीं था, हमने सरेंडर होने से ना बोल दिया, इसके कारण आज विचारधारा के विपरीत की सरकार वहां पर बनी। अयोध्या भव्य राम मंदिर निर्माण नहीं बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह घोषणा करिछंती। राम मंदिर पाई जदि कांग्रेस चाहूला तेरे मंदिर निर्माण करूनथिला काहेकि बोली प्रश्न करिछंती शाह। क्या आप चाहते हैं कि राम मंदिर पर जो फैसला आया है उसको अब बीजेपी बुनाएगी पॉलिटिकली? बुनाने का सवाल नहीं है। देखिए, देश की जनता की इच्छा थी, सालों से इच्छा थी कि केस जल्दी चले और भव्य मंदिर जन्मभूमि पर श्री राम का बने, देश की जनता की इच्छा थी। जो कुछ था हुआ है वो वस्तु स्थिति का चित्रण मैंने जनता के सामने करा है। और अब तक क्यों फैसला नहीं आता था, तो कांग्रेस पार्टी नहीं चाहती थी कि ये केस चले। कांग्रेस पार्टी के नेता कपिल सिब्बल ने 2018 में कोर्ट के सामने कहा था, सुप्रीम कोर्ट के सामने कहा था कि इसको 19 के बाद चलाइए, ये चुनावी मुद्दा बनेगा। ठीक है भाई, कोर्ट ने नहीं चलाया, उनकी मान ली, 19 का चुनाव हम उसके बगैर भी जीते और अब राम मंदिर बने, वरना कब का बन चुका होता। ये बात मैं जनता को भुनाने का इसमें सवाल नहीं है। वस्तु स्थिति जो है, जो पार्टियां राम मंदिर का विरोध कर रही थी, राम मंदिर का फैसला है इसका विरोध करती थी, इसका चित्रण में झारखंड की जनता के सामने रखा। आपने लातेहार की रैली में कहा, फिर प्रधानमंत्री झारखंड के दौरे पर आए तो प्रधानमंत्री ने भी राम मंदिर की बात को कहा। विपक्ष कह रहा है कि फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, बीजेपी क्रेडिट लेने की पूरी कोशिश कर रही है। मगर उनके समय में क्यों उलझते थे फैसले, वो भी तो जरा कांग्रेस पार्टी बताए। और भैया, सुप्रीम कोर्ट ने दिया है तो तुम भी बोलो कि वहां भव्य राम मंदिर बनाएंगे अगर हिम्मत है तो। हम तो डंके की चोट पर कहते हैं कि वहां आकाश को छूने वाला भव्य राम मंदिर, तुम भी बोल लो, कांग्रेस को कौन रोकता है। सेपरे एनआरसी लागू उपरे बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष निजर प्रतिक्रिया रखिछंती, कहिछंती सारा देश रे गोटिए समय एनआरसी लागू करा जइबो, पश्चिम बंगाल रे भी एनआरसी लागू हेबो बोली कहिछंती शाह। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी कहती हैं कि किसी हाल में मैं एनआरसी को पश्चिम बंगाल में लागू नहीं होने दूंगी, चाहे केंद्र कुछ भी कर ले। तो इसमें मैं क्या कर सकता हूं, आप देश के गृह मंत्री हैं, एनआरसी बंगाल में भी होगा। क्या आपको लगता है जैसा सरकार पर जो आरोप लग रहा है कि सिटीजन चार्टर बिल और एनआरसी के आड़ में मुसलमानों के खिलाफ एक एजेंडा चलाया जा रहा है? देखिए, जहां तक नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स का सवाल है, दुनिया में ऐसे कितने देश हैं अमीश भाई कि जहां पर सिटीजन का रजिस्टर नहीं है,
शायद ही कोई देश होगा। कोई देश ऐसे नहीं चल सकता जो अपने सिटीजन्स का रजिस्टर नहीं बनाएगा। इसमें एंटी मुस्लिम क्या है? आपको डर नहीं लगता है? मुस्लिम को भी नहीं लगना चाहिए अगर वो भारतीय है तो। और जो भारतीय नहीं है वो सारे लोगों ने जाना भी चाहिए। मैं नहीं समझता इसमें किसी धर्म के खिलाफ की कोई बात। परवर्ती खबर खोजा। झारखंड विधानसभा प्रथम पर्याय निर्वाचन सरी प्रचार शनिवार भोट ग्रहण प्रथम पर्यायर 13 आसन मतदान आ मैदान में अच्छा 199 जन प्रार्थी एमंर भाग्य निर्धारण करेंगे 37,83,055 जन भोटर। शेष दिन में बीजेपी कांग्रेस और जेएमएम पक्षर जोरदार हो प्रचार। झारखंड विधानसभा निर्वाचन प्रथम पर्याय मतदान शेष हो प्रचार 13 आसन में आसंता 30 तारीख में होगा मतदान। शेष दिन में विभिन्न दल पक्षर जोरदार हो प्रचार 13 आसन में अच्छा 199 जन प्रार्थी शासक बीजेपी 12 आसन में प्रार्थी हुसैनाबाद आसन में स्वाधीन प्रार्थी को समर्थन करुछि बीजेपी। महामेंटा पक्षर कांग्रेस 6 जेएमएम 4 और आरजेडी 3 प्रार्थी मैदान में अच्छा। झारखंड विकास मोर्चा जेभीएम समस्त 13 आसन में प्रार्थी प्रथम पर्यायर 60 जन स्वाधीन प्रार्थी निर्वाचन लड़ुंट। प्रथम पर्यायर मोट 37,83,055 भोटर से मताधिकार सब्यस्त करें। प्रथम पर्यायर 3,906 भोट केन्द्र खोल। शेष दिन में बीजेपी पक्ष जोरदार प्रचार केंद्र गृहमंत्री अमित शाह चतरार बाबाघाट जनसभा बीजेपी प्रार्थी जनार्दन पासवान कर प्रचार। झारखंड को नक्सल मुक्त हो प्रतिश्रुति धारा 370 उच्छेद और राम मंदिर प्रसंग उठाई कांग्रेस उपर बर्षि चतरा पर गढ़वारे जनसभा को संबोधन कर मुख्यमंत्री रघुवर दास सिमडेगा दलय प्रचार में सामिल होते झारखंड का क्या लेन देन 370 से 370 से क्या लेन देन मुझे बताए। युवा खड़े हैं कश्मीर हमारा है या नहीं है जो सब लोग है या नहीं है कश्मीर भारत का हिस्सा है या नहीं है सुन लो राहुल गांधी झारखंड की जनता कहती है कश्मीर भारत का हिस्सा है और वो भारत के साथ इसको कोई छीन नहीं सकता। कपिल सिब्बल निर्लज्ज होकर देश की सर्वोच्च अदालत में कहे थे कि अभी मत चलाइए 2019 के बाद चलाइए। क्यों भला भाई क्यों नहीं चलाना? इतने सालों से केस अटका हुआ है प्रभु श्री राम तिरपाल के अंदर बैठे हुए। सुप्रीम कोर्ट ने सर्वानुमत से फैसला दिया कि वहां आकाश से छूटा हुआ प्रभु श्री राम का भव्य मंदिर बनने जा रहा है। ये राजभाव का मेन राज है। हमारे राज के समक्ष ना गुजरात टिक सकता है ना महाराष्ट्र टिक सकता है। इतनी भगवान ने संपदा दिया लेकिन 14 साल ये कांग्रेस ने इस राज्य को चारागाह बनाकर सिर्फ लूट खसोट करने का काम किया। लेकिन अब इस राज्य को किसी को लूटने की इजाजत राज्य की 3 करोड़ जनता नहीं। विरोधी कांग्रेस मध्य अंतिम दिन में जोरदार प्रचार करी पड़ोसी छत्तीसगढ़ का मुख्यमंत्री भूपेश बाघेल कांग्रेस प्रार्थी सपक्ष में भोट मांगी जेएमएम प्रार्थी डोर टू डोर कैंपेन करी। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज 18 ओडिया। गडसे को देशभक्त कही भोपाल सांसद साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर को उपरे खप्पा बीजेपी। लोकसभा विरोधी आपत्ति पर प्रज्ञा विरोध में कार्यानुष्ठान नहीं बीजेपी। प्रतिरक्षा संपर्कित परामर्शदाता कमिटी प्रज्ञा को हटाई दि जा गांधीजी हत्याकारी नाथुराम गडसे को लोकसभा देशभक्त कही भोपाल सांसद साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर विरोध में कार्यानुष्ठान नहीं बीजेपी। प्रज्ञा ठाकुर को प्रतिरक्षा संपर्कित परामर्शदाता कमिटी हटाई दी जाएगी। एथसह संसद अधिवेशन काल में बीजेपी संसदीय दल बैठक बारण करजेपी। लोकसभा बुधवार एक वितर्क बेले गडसे को देशभक्त अभिहित करते प्रज्ञा ठाकुर एड़ा आपत्ति प्रकाश करते विरोधी दल बीजेपी भी बेस खप्पा होता। गुरुवार सका पार्लियामेंट परिसर में होता बीजेपी संसदीय दल बैठक में प्रज्ञा विरोध में कड़ा कार्यानुषानी संदेश दि जाता। बीजेपी कार्यकारी सभापति जेपी नड्डा प्रज्ञा को प्रतिरक्षा मंत्रालय कमिटी हटावाई सुपारिश करते।
प्रज्ञा बयान ग्रहणीय नुहे नड्डा बैठक में कहते तीव्र असंतोष प्रकाश कर The statement given by the member parliament Pragya Thakur yesterday is condemnable. Bharatiya Janata Party never supports such statement and we do not support this ideology. We have decided that she'll be removed from the consultative committee of defense and in this session she will not be allowed to participate in the parliamentary party meeting. Pragya Thakur ko bayan ko nei sansad bhitare o bahare prabal hatagol hoichi. प्रज्ञा टिप्पणी को गृह बरणी बाद देवास बयान पर क्षमा मागतु पर दावी उठाला प्रज्ञा टिप्पणी को गृह बरणी बाद दी प्रज्ञा टिप्पणी को नहीं बीजेपी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टारगेट कर कांग्रेस यही बात कही जा रही है पहले भी मना के प्रधानमंत्री ने हार्ट ऑफ द बीजेपी ना दैट्स द सेंटर ऑफ द बीजेपी दैट्स द हार्ट ऑफ द आरएसएस व्हाट कैन आई से पहली मरतबा नहीं कहा बार बार कह रहे हैं इससे उनकी जहनीत का अंदाजा होता है कि वो महात्मा गांधी के दुश्मन है और उनके खातिल के चाहने वाले कर्से को देशभक्त कोई निंदित होवा सत्ते निज को निर्दोष बोली कहिसंती स्वाधी प्रज्ञा ठाकुर तांको विवृति को भूल भावे उपस्थापन करा जाइछि बोली ट्वीट करिसंती प्रज्ञा ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज 18 ओडिया कम्युनिस्ट उत्तर कोरिया